शहर के पुराने रेलवे स्टेशन के पास एक गोदाम था, जहां रात में मजदूरों की मशीनें चलती रहती थीं। एक रात बिजली की तार में अचानक चिंगारी उठी और धीरे धीरे लकड़ी के ढेर से धुआं निकलने लगा। पास की दीवार पर बैठा बंदर यह देखकर घबरा गया। वह छलांग लगाकर सीधा स्टेशन मास्टर के कमरे में जा पहुंचा और घंटी बजाने लगा। मास्टर पहले तो चौंका, पर जब उसने बाहर धुआं देखा तो तुरंत अलार्म बजा दिया। पल भर में फायर ब्रिगेड पहुंच गई और सबने मिलकर आग बुझा दी। सबकी जान बच गई। लोग तालियां बजाने लगे और बंदर मास्टर की मेज पर चढ़कर मुस्कुराने लगा। अगर आपको भी हीरो बंदर की समझदारी अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो।